दोस्तों, क्या होगा अगर किसी कार पर रोड रोलर चढ़ाया जाए तो क्या हाल होगा गाड़ी का, तो आइए जानते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को क्रेजी XYZ ने किया है, तो इस वीडियो का क्रेडिट भी उनको ही जाता है। पहले उन लोगों ने छोटा सा गड्ढा खोदकर उसमें कार को डाल दिया जिससे रोड रोलर चढ़ाने में आसानी हो, और जब रोड रोलर कार पर चढ़ाया गया तो गाड़ी की पूरी चटनी बन गई। आप वीडियो में देख सकते हैं, गाड़ी पूरी तरह से टूट फूट गई। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।